10 वाला बिस्कुट का पैकेट कितने का है जी? कौन सा? 10 वाला बिस्कुट का इधर को देख के बात कर भाई, कोई पेच में लूज है क्या? जब 10 वाला है तो 10 वाला ही है, कोई 20 का तो मिलने का नहीं। तो भाई पूछना तो पड़ेगा ना। ये तो 10 वाला है क्या? दुकान पे मिलेगा, बता कौन सा दूं? चलो गर्मी हो रही तुम्हारा। अरे रुक जा, कोई बात नहीं। नहीं रुक जा इधर को। एटीट्यूड कौन सा दिखा रहा तू मुझे? भाई जी एटीट्यूड कौन सा दिखा रहा तू मुझे? भाई जी दे दो 10 वाला, कोई बात नहीं। लू क्या ना, क्योंकि 10 वाला दो। तुमसे मुझे लग रहा है डर, साफ है सीधी बात, डर लग रहा जी। थोड़ा सा